आणि सुरुवाती आहे सुरुवातीला मिठी नदी स्वच्छता प्रकरणी कथित भ्रष्टाचारावरती मुंबई पोलिसांकडनं पहिला एफआयआर दाखल करण्यात आलाय सकाळपासून आर्थिक गुन्हे शाखेकडनं मुंबईत आठ ते नऊ ठिकाणी छापे टाकण्यात आले बीएमसी अधिकाऱ्यांच्या कार्यालय घरांवरती छापे टाकण्यात आले के एसआयटीनं केलेल्या तपासाच्या आधारे एफआयआर नोंदवण्यात आलाय असं सूत्रांनी सांगितलंय गेल्या वर्षी ऑगस्टमध्ये पावसाळी विधानसभेच्या अधिवेशनामध्ये भाजपचे आमदार प्रवीण दरेकर आणि प्रसाद लाड यांनी या, या मुद्द्यावरती प्रश्न उपस्थित केला होता त्यानंतर एसआयटी महत्वाची माहिती समोर येते आठ ते नऊ ठिकाणी छापे टाकण्यात आलेले आहेत अधिक माहिती घेऊयात पारस धामा आमचे प्रतिनिधी आपल्या सोबत आहेत पारस काय अधिक माहिती बिलकुल प्रणय मामले में नदी सफाई परियोजना से जुडे कथित भ्रष्टाचार मामले में मुंबई पुलिस की आ, ने पहली एफआईआर दर्ज की है यूडब्ल्यू ने सुबह से ही मुंबई के आठ नौ जगहों पर छापेमारी की है और आगे भी छापेमारी जारी है जिसमें ठेकेदार और बीएमसी के अधिकारी के कार्यालयों और आवासों आ, पर भी छापेमारी की जा रही है आ, सूत्रों के अनुसार इस मामले में एफ दर्ज की गई है एस के निष्कर्षों के आधार पर ये पूरी एफ दर्ज की गई है सूत्रों के अनुसार ये बात भी सामने आई है कि इस एफ के तहत धोखाधड़ी की आ, कुल राशि लगभग पचपन करोड़ रुपए के आसपास होने का अनुमान है फर्जी इ, आ, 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 एमओयू पर हस्ताक्षर करने के आरोपी पांच ठेकेदारों के साथ साथ तीन बीएमसी अधिकारियों पर भी मामला दर्ज किया गया है जिनका नाम एफआईआर में दर्ज किया गया है एओडब्ल्यू इस मामले की प्रारंभिक जांच कर रही थी और अब एफआईआर दर्ज की है और आगे मामले में लगातार जांच जारी है और कार्रवाई की जा रही है जी बिल्कुल इसमें अभी देखा जा रहा है की पचपन करोड़ का आपने बताया की पूरा भ्रष्टाचार है सिर्फ पिछले साल का बताया जा रहा है उससे पहले का भी ये भ्रष्टाचार बताया जा रहा है अभी के लिए पचपन करोड़ का जो आंकड़ा है वो सामने आ रहा है ये आंकड़ा कब का है और कैसे है वो थोड़ी ही देर में मुंबई ईओडब्ल्यू बारे में आधिकारिक जानकारी देगी मगर पचपन करोड़ का जो आंकड़ा सामने आया है वो बड़ा आंकड़ा है भ्रष्टाचार जिस तरीके से पूरे मीठे दिधी सफाई प्रकरण में हुआ है इसमें जाँच लगातार जारी है और इस बारे में आधिकारिक जानकारी भी कुछ देर में दी जाएगी नक्के तुर्ता धन्यवाद यह संपूर्ण महिला साथी तर मिठी नदीच्या अर्थातच गाळ काढण्यापासून ते स्वच्छतेसंदर्भातली जी काही के कामं केली जातात त्यात मोठा भ्रष्टाचार झालेला आहे आणि याच भ्रष्टाचाराच्या अनुषंगानं आठ ते नऊ ठिकाणी छापेमारी करण्यात आलेली आहे पंचावन्न कोटींचा भ्रष्टाचार झाल्याची प्राथमिक माहिती समोर येते